अल्लाह तेरा है एहसान, रोज़े नमाजें और कुरान है ये सब रूहे ईमान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान, नूरे रमजान। इल्म मशरू है अमल से, और ये हासिल होता है जब कोशिश की जाए दिल से। इल्म और अदब सिखलाएंगे, दीन खुदा फैलाएंगे, मस्जिद में भी जाएंगे,